नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर हमारे ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल सीरीज में, जिसमें हम आपको क्लासिकल एक्यूप्रेशर और सुजोग थेरेपी के माध्यम से आपको काफी रोगों का उपचार करना बता रहे हैं। तो इसी सीरीज में हम आगे बढ़ते हुए आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण लेके आए हैं। P1 नंबर पॉइंट है, यानी कि पेरिकार्डियम का 1 नंबर पॉइंट। पेरिकार्डियम की बात करें तो ये हमारे ब्रेन को रिप्रेजेंट करता है, यानी कि ब्रेन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम का अगर हमें ट्रीटमेंट करना है तो उसे एज ए पेरिकार्डियम जो हम ब्रेन मानकर पेरिकार्डियम का ट्रीटमेंट करते हैं। तो इसमें हमारा P1 नंबर पॉइंट है, यानी कि पेरिकार्डियम का जो मेरिडियन है, उसका जो ऊर्जा प्रवाह पथ यानी कि एनर्जी का फ्लो है, कहाँ से शुरू होता है कहाँ पे खत्म होता है, वो मेरिडियन होता है। तो इसमें P1 नंबर जो पॉइंट है उसके बारे में हम जानेंगे। ठीक है, तो पहले मैं उसकी लोकेशन आप लोगों को बता देता हूँ, फिर आगे बढ़ेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले जानते हैं P1 जो पॉइंट है वो कहाँ पड़ेगा। जैसे कि चेस्ट, इसमें आप देख पा रहे हैं चार्ट में, यहाँ पे चेस्ट पे दिखाई दे रहा है। ठीक है, तो इसकी एग्जैक्ट लोकेशन अगर हम देखेंगे तो ये जो पड़ेगा हमारे ये निप्पल की साइड में पड़ेगा। ठीक है, ऐसे ऊपर थोड़ा हल्का सा ऊपर यहाँ पे पड़ेगा, लगभग इस तरफ पड़ेगा। अब इसको हम पहचानेंगे कैसे। ठीक है, तो पहचानने का तरीका ये है कि कंफ्यूजन में नहीं जाना है आपको। हमारी जो ये क्या बोलते हैं, जो रिब्स होती है हमारी, ये 4th रिब पे होता है हमारा ये जो पॉइंट है। ठीक है, 4th रिब पे अगर मैं बात करूं तो इधर ये पॉइंट मतलब लगभग पड़ेगा। ठीक है, निप्पल के पास में 4th रिब पे पड़ेगा ये पॉइंट। ठीक है, बिल्कुल कंफ्यूजन में नहीं जाना है। ठीक है, तो ये मैंने आपको क्लासिकल एक्यूप्रेशर में बताया। अगर बात करें सुजोग थेरेपी में, तो सुजोग थेरेपी में ये पॉइंट कहाँ पड़ेगा वो मैं आपको बताता हूँ। ठीक है, तो ये लगभग पड़ेगा हमारा ये ऐसे, इस तरह से ये पॉइंट ये पड़ेगा, P1 नंबर जो पॉइंट है। ठीक है, ये हो गया इस तरह से। अब ये पॉइंट की लोकेशन हमने जान ली। अब बात करते हैं कि इसका बेनिफिट्स क्या क्या है। तो इसके बेनिफिट के बारे में बात करें तो हमारे शरीर में जितने भी वात और कफ से संबंधित प्रॉब्लम है उन सबको ये ठीक करता है। हमारे शरीर से वात और कफ को ये बॉडी से बाहर निकालता है। ठीक है, एक बेनिफिट। दूसरा बेनिफिट इसका क्या है कि अगर किसी को भी सूखी खांसी हो उसको ये ठीक करता है, किसी को बलगम वाली खांसी हो उसको भी ये ठीक करता है। तो खांसी हो आपकी जो भी हो, और खांसी को ये ठीक करता है। प्लस आपकी जो मैंने अभी पहले बताया उस प्रॉब्लम के लिए, उसमें बहुत ज्यादा ये इफेक्टिव है। ठीक है, यानी कि वात और कफ को ये आपके शरीर से निकालेगा, वात और कफ से रिलेटेड प्रॉब्लम है। प्लस दूसरा, आपको चाहे सूखी खांसी हो या कफ वाली खांसी हो उसको भी ठीक करता है। इस प्रॉब्लम में आप इस पॉइंट को आजमाएंगे तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ठीक है, और कई बार क्या होता है कि हमारी चेस्ट में पेन होता है, बहुत ज्यादा टेंशन होता है, चेस्ट में दर्द होता है, तो उस प्रॉब्लम में भी आप इसको आजमा सकते हैं। इस पॉइंट को बहुत अच्छा इफेक्टिव पॉइंट। अब इसका ट्रीटमेंट कैसे करना है वो बताता हूँ मैं आपको। जैसे चेस्ट पे आ गया पॉइंट, ये ऊपर हमारा P1। ठीक है, तो उसको क्या करना है, आप हमारी जो पास जिम्मी होती है, रबड़ जिम्मी, इस रबड़ जिम्मी से आप उस पॉइंट पे इस तरह से दबा सकते हैं 15 से 20 सेकंड के लिए। ठीक है, दूसरा, अगर सुजोग में आपको ये ट्रीटमेंट करना है तो इस पॉइंट पे इस रबड़ जिम्मी से भी आप ट्रीटमेंट कर सकते हैं। ठीक है, अगर इससे नहीं करना है तो ये जो हमारे पास जो प्रोब होती है उस प्रोब से आप ट्रीटमेंट कर सकते हैं। 15 से 20 बार इसको हम प्रेस करेंगे, 15 से 20 बार। ठीक, हर 1 से 2 घंटे के बाद आप इसे रिपीट कर सकते हैं। अभी हो गया पॉइंट को दबाने के टेक्निक हो गई। अगर आप चाहते हैं कि भाई हम इसकी मसाज करना चाहते हैं तो आप कोई भी ऑयल लेंगे और उस पर मसाज कर देंगे। मेन पॉइंट पे प्रेशर आना चाहिए, चाहे क्लासिकल एक्यूप्रेशर में करो या सुजोग थेरेपी में। ठीक है, अब बात करते हैं मैग्नेट की। अगर मैग्नेट थेरेपी में आप ये ट्रीटमेंट करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, एक पेपर टेप लेंगे, जैसे हमारे पास ये पेपर टेप होती है। ठीक है, इस तरह की, उसमें स्टार मैग्नेट को रख देंगे। ये स्टार मैग्नेट हमने रख दिया। ठीक है, इस तरह से स्टार मैग्नेट लेंगे, चाहे क्लासिकल एक्यूप्रेशर में लगाए या सुजोग थेरेपी में। ये मैग्नेट इस तरह से लेंगे, दिन में हम पॉइंट दबाएंगे और आप क्या करेंगे, स्टार मैग्नेट लेंगे, P1 जो पॉइंट है उस पे लगा देंगे। अगर दोनों तरफ आपको लगाना है दोनों तरफ लगा सकते हैं, एक तरफ लगाना है तो एक तरफ लगा देंगे। इसे पूरा पैक कर देंगे। अभी आप रात को लगाएंगे और सुबह जब उठेंगे तो निकाल देंगे। आप देखेंगे जब आप इस पॉइंट को ट्रीटमेंट देना शुरू करेंगे तो आपको जो भी उससे संबंधित प्रॉब्लम है वो धीरे धीरे ठीक होने लगेगी। ठीक है दोस्तों, ये हमने आपको बहुत महत्वपूर्ण बताया। आगे भी हम ऐसी वीडियोस बनाते रहेंगे और आप सभी रिक्वेस्ट है ये सारी जानकारी आप काफी लोगों को शेयर करें, लोगों को बताएं, जिससे कि ज्यादा से ज्यादा लोग इसका फायदा उठा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।